हेलो दोस्तों, जितेंद्र टेक्निकल के यूट्यूब चैनल पर आपका फिर स्वागत है। आज का टॉपिक है एलजी वॉशिंग मशीन। इसमें जो है कस्टमर का कहना है कि प्रॉब्लम हो रहा है, स्पिन नहीं काम कर रहा है। मतलब कपड़ा जो है पानी जो गाड़ता है वो नहीं गाड़ रहा है। तो इसी में देखिए पानी फंसा हुआ, इस तरह से प्रॉब्लम हो चुका है। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम होता है इसके अंदर कुछ कपड़ा ऊपर जाम होने से इस तरह का प्रॉब्लम होता है। तो आइए किस तरह से ठीक होगा आप लाइव देखिए और आप भी समझिए, ताकि इस तरह से ठीक कर सकते हैं। ये एलजी है 7.5 kg का। तो पहला तो इस पे जो है यहाँ पे जो देख रहे हैं इसका पोजीशन, इसको खोलना होगा इसका। उसके बाद फिर ठीक करना है। तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। लाइट दिखाई नहीं, इसे पकड़िए ना, इसे पकड़िए, इसे पकड़िए, कैमरा जाना चाहिए। आप जहाँ चल रहा है आप वहाँ दोस्तों खोलना है पेचकस स्क्रू ड्राइवर से। पेचकस स्क्रू ड्राइवर इसमें हाथ डालना है। दिखाई इधर थोड़ा सा, इधर इसका आउटलेट होता है इस साइड में। ठीक है, ये देखिए दोस्तों सॉक्स इसमें फंसा हुआ था। ये दूसरा निकला। कपड़ा घुमाने वाला भी देख लीजिएगा, पूरा घूमता नहीं है। 15 पर रखते हैं तभी घूमता है, उससे ज्यादा कर देते हैं तो नहीं घूमता। उसमें भी देखिए, ये देखिए दोस्तों निकल चुका है, पूरा क्लियर हो चुका है। उसमें देखिए जहाँ लगा। ये देखिए दोस्तों, अब जो है इसमें कपड़ा सुखाना चालू कर दिया, पूरा क्लीन कर दिया एकदम से जो भी था इसके अंदर फंसा हुआ। इसी प्रकार आप कर सकते हैं। पुनः इसको जैसे खोले, इसको लगाना है, यहाँ से लीजिए और इसको दाब दीजिए। ठीक दोस्तों, इस तरह से बढ़ेगा। तो आपने देखा, कभी अगर इस तरह से प्रॉब्लम हो तो खुद कर सकते हैं। बाद बाकी अगर आप सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पे नंबर आ रहा है, कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।